बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज से 22 अगस्त तक मानसून बारिशों के नए तूफ़ानी सिलसिले के बायस कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की तातरबट के मुताबिक मानसून बारिशों का नया ताकतवर सिलसिला इस वक्त कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में दाखिल हो चुका है, जिसके बायस आज से लेकर 22 अगस्त तक कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्टा, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट, छाछड़, सांगड़, नवाबशाह, मोरन, नौशेर, फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शहजादकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान बाज़ इलाकों में बारिश की मिकदार 50 से 100 मिलीमीटर तक रह सकती है। जबकि इस दौरान बारिशों का यह सिलसिला वक्फे वक्फे से 22 अगस्त तक जारी रहेगा, जबकि बारिशों का एक और नया सिलसिला 23-24 अगस्त से लेकर 31 अगस्त के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में शदीद बारिशों का सबब बनेगा।